إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد हाजरीन जमा तमाम किस्म की तारीफ किबरियाई बड़ाई हमदोसना अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के लिए लायक और ज़ेबा है। बादहू बेशुमार दरूद व सलाम नाजिल हो तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर, खुसूसन हमारे आखिरी नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्म बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद। मुअज्जज हाजरीन, रमजानुल मुबारक का बाबरकत महीना कुछ ही साथों में हमसे रुखसत होने वाला है। हो सकता है आज का दिन रमजानुल मुबारक का इमसाल का आखिरी दिन हो सकता है कि कल ईद हो जाए। यकीनन हमने इस महीने में अपनी इस्तेआत के मुताबिक फराइज की पाबंदी की, सुनन नवाफिल, जिक्र अज़्कार और कुरान मजीद की तिलावत का इहतमाम किया। इस मौके पर सबसे पहले हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रगुजार होना चाहिए कि उसने हमें ये मुबारक महीना अता किया और इसमें इबादतें करने की तौफीक बख्शी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमने जो भी इबादतें की हैं उन्हें तो शर्फ़ कबूलियत से नवाज, और जो हमसे लग्जिशें हो गई हैं, जो खताएँ हो गई हैं, जो हमसे सुस्ती हो गई है, उन्हें तू माफ़ फरमा दे। मुहतरम हाज़रीन, इसी के बरक्स कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको ये रमज़ानुल मुबारक का महीना मिला मगर उन्होंने इस महीने की कदर न की, ना उनको नमाजों से कोई ताल्लुक, ना इबादात से कोई मतलब और ना ही रोज़ों का उनको कोई ख्याल रहा। वही रफ्तार बेढंगी जो पहले थी वो अब भी है कि मिसदार, ये रमज़ान का महीना भी उन्होंने यूं ही गुजार दिया, इससे कोई फ़ायदा नहीं उठाया। मुहतरम हाज़रीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें इबादतें करने की तौफीक दी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिनको इबादतें करने की तौफीक अता फरमाई है उन्हें
غرور میں اور تکبر میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے بلکہ اللہ رب العالمین کا احسان مند ہونا چاہیے۔ عرب کے بدو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر احسان جتلایا کرتے تھے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام لائے، ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگوں میں مدد کی ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے ان کا جواب دیتے ہوئے کہا یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم۔ اللہ رب العالمین نے کہا یمنون علیک ان اسلموا، یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر احسان جتلاتے ہیں کہ وہ آپ پر اسلام لائے، قل آپ لوگ آپ کہہ دیجئے کہ آپ احسان نہ جتلائیے، آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اسلام لا کر مجھ پر احسان نہ جتلاؤ، کیونکہ جو تم اسلام لائے ہو، ایمان لائے ہو، اللہ رب العالمین کا تم پر احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے تمہیں ایمان کی دولت سے سرفراز کیا، تمہیں ایمان کی دولت سے مالا مال کیا۔ ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ تو محترم حاضرین، اگر انسان زندگی بھر نیکی کرتا رہے، اپنی پوری زندگی نیکیوں میں گزارتے، اس کے باوجود بھی قیامت کے دن اسے اپنی نیکی حقیر اور کمتر لگے گی، اتنا ادنا سی لگے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عتبہ بن عبداللہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو ان رجلن کہ ایک آدمی اپنی زندگی بھر کی نیکی جو جب سے پیدا ہوا، ولد یوم الى یوم یموت فحرم فی مرضات اللہ عز وجل لحقره یوم القیامہ، اے آدمی اپنی زندگی بھر کی نیکی جس دن سے وہ پیدا ہوا ہے اور اپنی ساری عمر جس دن وہ بڑھاپے کی حالت میں مر رہا ہے، اگر ساری زندگی بھی وہ اللہ رب العالمین کے سامنے سجدے میں پڑا رہے، پھر بھی وہ قیامت کے دن اسے اپنی نیکی حقیر سی معلوم ہوگی، ادنا سی معلوم ہوگی۔ محترم حاضرین، جو ہم نے رمضان المبارک میں اللہ رب العالمین کی عبادتیں کی ہیں، اللہ رب العالمین کی جو ہم نے ذکر و اذکار کیے ہیں، اللہ رب العالمین کے جو ہم نے قیام اللیل کیا ہے، تو ہمیں اس کی قبولیت کی فکر کرنی چاہیے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قول القبول العمل اشد اہتماما بالعمل، کہ عمل کا اہتمام کرنا اس سے بھی کہیں زیادہ ہمیں اس چیز کی فکر کرنی چاہیے کہ ہمارے اعمال قبول کیسے ہوں گے اللہ رب العالمین کے دربار میں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء ان کو کہا جاتا ہے، تمام انبیاء علیہ السلام کے بعد انہوں نے اللہ رب العالمین کی راہ میں بہت ساری قربانیاں دی، اپنے وطن کی قربانی دی، اپنے گھر بار کی قربانی دی، مال و دولت کی قربانی دی، والدین اور رشتہ دار کی قربانی دی، بیوی بچوں کی قربانی دی، یہاں تک کہ اپنی جان کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے آگ تک میں کود گئے، مگر اللہ رب العالمین نے آپ کی حفاظت فرمائی۔ انہی قربانیوں کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ان کو اپنا دوست، اپنا خلیل بنا لیا۔ خلیل جو دوستی کا سب سے اعلیٰ مقام، سب سے بلند مقام ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، بخاری کی طویل روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک طویل عرصے کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ملنے کے لیے مکہ مکرمہ تشریف لاتے ہیں۔ وہ اسماعیل علیہ السلام سے دریافت کرتے ہیں، اس کی حال چال لیتے ہیں، پھر اس کے بعد اسماعیل علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے مجھے یہاں پر اپنا گھر تعمیر کرنے کا حکم دیا ہے۔ تو اسماعیل علیہ السلام فرما بردار بیٹے فوراً رضامندی کا اظہار کرتے ہیں۔ پھر ابراہیم علیہ السلام اسے کہتے ہیں کہ اس کام میں تم میرا ہاتھ بٹاؤ، تم میرا ساتھ دو۔ تو اس پر بھی اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں میں آپ کا ساتھ ضرور دوں گا۔ تو دونوں مل کر اللہ رب العالمین کے گھر کی تعمیر کرتے ہیں، کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے ہیں۔ تعمیر کرتے ہوئے ان کے زبان پر یہ کلمات ہوتے ہیں ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے پروردگارا، یہ جو ہم تیرا گھر تعمیر کر رہے ہیں، اس نیکی کو تو قبول فرما لے، انک انت السمیع العلیم، یقیناً تو قبول کرنے والا ہے اور یقیناً تو سننے والا ہے اور بہت کچھ جاننے والا ہے۔ محترم حاضرین، حضرت وہیب بن ورد رحمہ اللہ
जब कभी इस आयत की तिलावत करते तो रोने लगते, कहते या खलील रहमान तरफाउ कवाइम बैत रहमान व अंत मुशफिक अल्लाह युक्बल मिनका। के इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप तो रहमान के खलील हैं, रहमान के दोस्त हैं और सबसे मुअज्जज रब अल्लाह रब्बुल आलमीन का अब तामीर कर रहे हैं, उसके बावजूद भी आपको ये डर है, आपको ये खदशा है कहीं ये अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन की दरबार में रद्द ना हो जाए। मुहतरम हाज़रीन, हज़रत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा जब हामिला हुई तो उन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ की, रब्बि इन्नी नज़अतु लका मा फी बतनी मुहर्ररन फतक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। वो कहती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन, जो कुछ भी मेरे पेट में है मैंने तेरे नाम आजाद करने की नजर मानी है, فَتَقَبَّلْ مِنِّي بس اس کو تو میرے جانب سے قبول کر لے، اِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، یقیناً تو سب کچھ سننے والا اور سب چیزوں کا علم رکھنے والا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی قربانی کرتے تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا کرتے، بسم اللہ، اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد، کہ اللہ رب العالمین محمد کے جانب سے और मोहम्मद के आल के जानिब से और उम्मत मुहम्मदिया के जानिब से इसको कबूल फरमा। तो मालूम हुआ कि अहले ईमान की एक कैफियत होती है कि वो जब भी कोई अमल करते हैं तो उसकी कबूलियत की फिक्र भी करते हैं, अमल कर कर मुतमईन नहीं हो जाते बल्कि अमल करने के साथ साथ उन्हें अपनी अमल की कबूलियत की फिक्र होती है। इसी की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया, वल्लज़ीना युक्तूना मा आतौ व कुलूबुहुम वजिलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन। वो लोग जो देते हैं, जो कुछ भी देते हैं लेकिन उनके दिल कांपते रहते हैं, कपकपाते रहते हैं, अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन, के उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ लौट कर जाना है। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल करती हैं, ये जो दिल के दिल कपकपाते रहते हैं ये कौन लोग हैं? अहुमुल लदीना यशरबूनल खमर व यसरिकून, के ये वो लोग हैं जो शराब पीते हैं, के ये वो लोग हैं जो चोरियां करते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, ला या बिन्त सिद्दीक, नहीं सिद्दीक की बेटी, वलकिन्नहुमुल लदीना यसूनून व यसल्लून व यतसद्दकून व हुम यखाफून अल्ला युक़बल मिन्हुम। ये वो लोग हैं जो रोजे रखते हैं, ये वो लोग हैं जो नमाजें पढ़ते हैं, ये वो लोग हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में सदकात व खैरात भी करते हैं, उसके बावजूद उन्हें ये चीज का डर लगा रहता है कहीं उनका ये अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन की दरबार में रद्द ना हो जाए, कहीं उनका ये अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन की दरबार में कबूल होने से रह ना जाए, इस बात को उन्हें पक्षा लगा रहता है। मुहतरम हाज़रीन, हज़रत अब्दुल अजीज रहिमुल्लाह फरमाते हैं, असलाफ इकराम जब कभी भी कोई भी अमल किया करते थे तो उस अमल के करने में बहुत मेहनत करते, जब वो अमल कर लेते करने के बाद उसकी कबूलियत के लिए फिक्रमंद हो जाते और सोचते कहीं उनका ये अमल रद्द तो नहीं हो गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन की दरबार में कबूल हुआ कि नहीं हुआ। असलाफ़े इकराम रहिमहुल्लाह का ये हाल हुआ करता था, जब कभी वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में हाथ उठाते कि रमजान से 6 महीने कबल रमजान को पाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआएं करते थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें रमजान नसीब कर। जब उन्हें रमजान नसीब हो जाता तो उसमें खूब मेहनत करते, अल्लाह रब्बुल आलमीन की खूब इबादतें करते, अल्लाह रब्बुल आलमीन के खूब जिक्र व अज़कार करते, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए खूब सदकात व खैरात करते। फिर उसके बाद जब रमजान गुजर जाता तो तकरीबन 5-6 महीने तक उन आमाल की कबूलियत के लिए फिक्र करते, उन आमाल की कबूलियत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते रहते कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके आमाल को कबूल फरमाए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कुरान पढ़ते रहते, जब इस आयत पर पहुंचते वबदा लहुम मिनल्लाहि मा लम यकूनू यहतसिबून, के उस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके आमाल को उसमें से वो जाहिर करेगा जिसको इसका उनको वहम गुमान भी नहीं था। तो जब इस आयत पर पहुंचते तो ज़ारो क़तार रोने लगते और कहते या लैता अन्नल्लाह तक़ब्बल मिन्नी मिथ्क़ाल ज़र्रतिन इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन, कहते क्या काश मेरी ये तमन्ना है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरे जानिब से जर्रा बराबर नेकी कबूल कर ले।
फिर ये आयत तिलावत की, इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन मुत्तकियों की नेकी हो भी को कबूल फरमाता है। फुदाला बिन उबैद रहिमहुल्लाह फरमाते हैं, लौ अन्नी आलमु अन्न अल्लाह तकब्बल मिन्नी मिथ्क़ाल हब्बतिन मिन खर्दलिन अहब्बु इलैया मिनद दुनिया वमा फीहा। वो फरमाते हैं कि अगर मुझे मालूम हो जाए, मुझे इस बात का इल्म हो जाए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरी राई के दाने के बराबर भी कोई नेकी कबूल कर ली है, तो ये मेरे लिए दुनिया व माफिया से बहुत ज्यादा महबूब है, बहुत ज्यादा बेहतर है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल फरमाते हैं, मन हादल मकबूल मिन्ना फनुहन्नी व मनिल महरूम मिन्ना फनुअज़्ज़ी। काश के हमें मालूम होता कि किसकी नेकियां कबूल हुई हैं ताकि हम उनको मुबारकबाद देते कि उनकी नेकियां कबूल हो गई। काश के हमें आम मालूम होता कि किसकी नेकियां कबूल होने से रह गई हैं, किसकी नेकियां रद्द कर दी गई हैं, ताकि हम उनको दिलासा देते, उनको तसल्ली देते। मुहतरम आदरीन, जरूरी नहीं कि हम जो नेक अमल कर रहे हैं हर अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन की दरबार में कबूल हो। सही मुस्लिम की रिवायत है कि सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन कयामत के दिन तीन लोगों का हिसाब करेगा। उसमें एक आलिम होगा, एक मालदार होगा, एक शहीद होगा। तीनों का ये दावा होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये दावा होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तेरे दीन की सरबुलंदी के लिए, तेरे दीन की खातिर हमने अपनी जिंदगियां वक्फ कर दी हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा, तुम अपने दावे में झूठे हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन बेहतर जानता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा, तुमने जो जो अपनी जो जो तुम्हें सलाहियत मिली थी उन्होंने तुमने रियाकारी के लिए इस्तेमाल किया। तो इन तीनों को अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम रसीद कर देगा, जहन्नम में भेज देगा। मुहतरम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, कुल हल नुरब्बिउकुम बिल अखसरीन आमाला अल्लज़ीन ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا اولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت اعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि आप कह दीजिए, क्या मैं तुम्हें ना बतलाऊं? अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें बतला दूं कि आमाल के एतबार से सबसे ज्यादा खसारे में कौन है। قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا, वो है जिनकी तमाम तर कोशिशें दुनियावी जिंदगी के लिए थी और वो लोग जो कुछ भी करते थे समझते थे कि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा अमल कर रहे हैं, और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की आयत, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मुलाकात से कुफ्र करते थे, तो ऐसे लोगों के अमाल को अल्लाह रब्बुल आलमीन बर्बाद कर देगा। वला नुकीम लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, और क़यामत के दिन उनके अमाल का कोई वजन नहीं होगा, उनके वजन अमाल को वजन नहीं किया जाएगा, कोई वजन ही नहीं रहेगा उनके अमाल का। तो मुहतरम हाज़रीन, तो अमल करने के लिए, अमल की कबूलियत के लिए फिक्र करना चाहिए। अमल की कबूलियत के लिए दो शर्तें हैं, एक ये कि आदमी इखलास के साथ अमल करे। उलाइकल लदीन नतकब्बलु अनहुम अहसन मा अमिलु व नतजावजु अन सय्यातिहिम फी अस्हाबिल जन्ना। अब उन्हीं लोगों के अमल को कबूल करते हैं जो अहसन अमल करते हैं और उनके बद अमाल को दरगुजर कर देते हैं, और यही लोग जन्नती हैं। हुस्न अमल से यहाँ मुराद इखलास के साथ किया जाने वाला अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक काबिले कबूल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे अमाल को कबूल फरमाएगा। और दूसरी शर्त यह है कि इखलास के साथ साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक अमल किया जाए तभी कबूल होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नर रजुल लयुसल्ला सित्तीन सना, एक आदमी 60 साल तक नमाजें पढ़ता है, लम युक्बल सलातहु वला अल्लाहु युतिम्मु रुकु वला युतिम्मु सुजूद वला युतिम्मु रुकु, 60 साल तक नमाजें पढ़ता है और उसकी एक नमाज भी कबूल नहीं होती। वो सजदा तो सही करता है लेकिन उसका रुकु सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नहीं होता। वो रुकु तो सही करता है लेकिन उसका सजदा सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक नहीं होता, इस वजह से उसकी 60 साल की पूरी नमाज काबिले कबूल नहीं होती।
इखलास है लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर अमल नहीं है तो वो अमल भी मर्दूद होगा, उसको कबूल नहीं किया जाएगा। इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन मुत्तकियों के अमल को ही कबूल फरमाता है। सुस्तरम आदरीन, अमल की कबूलियत की अलामत ये है कि आदमी को उस पर हमेशगी और मुदावमत नसीब हो। असलाफ इकरार रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि आदमी की अमल की कबूलियत की अलामत ये है, आदमी की नेकियों की कबूलियत की अलामत ये है कि उसे बाद में फिर नेकी पर मुदावमत हासिल हो, वो हमेशा की नेकी पर उसे मिले, तभी उसके आमल कबूल होते हैं। और जो रमजान के बाद फिर उसके बाद अपनी जिंदगी दोबारा वैसे ही कर ले जैसे बिना आमाल की किया करते थे, तो ऐसे लोगों के आमाल को अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल नहीं करता, क्योंकि अहले ईमान की सिफत बताते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा अल्लज़ीनहुम अला सलातिहिम दाइमून, के अहले ईमान की सिफत बताते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि वो अपने नमाज में हमेशा की इख्तियार करते हैं, हमेशा की से मुदावमत के साथ वो नमाज पढ़ते हैं, छोड़ पकड़ कर नमाज नहीं करते। मुहतरम आदरीन, हजरत अमर बिन आस रदियल्लाहु अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत करते हुए कहा या अब्दुल्लाह ला तकुन मिथला फलान काना यकूमुल लैल फतरक कियामु, ऐ अब्दुल्लाह तुम फला शख्स की तरह ना हो जाओ जिसने कियामुल लैल का इहतिमाम करना शुरू किया फिर उसके बाद उसको छोड़ दिया, उसको तर्क कर दिया। हजरत सुफयान बिन अब्दुल्लाह अस्सकफी रदियल्लाहु अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कुल ली फिल इस्लामी قولاً لا أسأل عنه أحداً بعدك, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कुछ ऐसी बात बता दीजिए कि मुझे आपके बाद किसी और से पूछने की जरूरत पेश ना आए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुल आमनतु बिल्लाह थुम्मा इस्तकीम, तुम ईमान बिल्लाह का इकरार करो और उस पर मजबूती के साथ जम जाओ। हजरत हसन बसरी रहमहुल्लाह फरमाते हैं ला यकूनु लिअमल المؤمن اجلا عند الموت, फरमाते हैं कि मोमिन के लिए अमल का कोई वक्त मुकर्रर नहीं, जब तक उसकी जिंदगी के साथ चल रही है तब तक उसके अमल का सिलसिला भी जारी रहेगा। फिर उसके बाद क्या आयत तिलावत फरमाई वअबुदु रब्बका हत्ता यक्तियकल यकीन, कि आपकी मौत आ जाने तक आप अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते रहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें यह दुआ सिखलाई है रब्बना لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हिदायत के बाद हमारे दिलों को टेढ़ा ना कर, हमारे दिलों में कजी ना पैदा कर। खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ क्या करते थे या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, ऐ दिलों के फेरने वाले मेरे दिल को तेरे दीन पर साबित कदम रख। हजरत अनस रदियल्लाहु अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आप पर ईमान लाए, आपकी लाई हुई तालीमात पर ईमान लाए, क्या हम पर भी आप डरते हैं? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ, क्योंकि बंदे के दिन रहमान के दो उंगलियों के दरमियान है, युकल्लिबुहा कैफ यशा, अल्लाह रब्बुल आलमीन जैसे चाहे उनको उलटता पलटता रहता है, तो लिहाजा हमें अपने अमल की कबूलियत की फिक्र करनी चाहिए, हमें अपने आमाल की कबूलियत की फिक्र करनी चाहिए जैसे हम रमजान में इबादतें करते थे, रमजान के बाद भी हमें इबादतें करनी चाहिए। हजरत काब रहमहुल्लाह फरमाते हैं जो लोग रमजान का महीना पाए फिर उसमें इबादतें करें फिर रमजान रुखसत होने के बाद वो इबादतें तर्क करते छोड़ दे दे, तो वो लोग ऐसे हैं जिन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी की है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की उन्होंने नाफरमानी की है। फिर कहा फसियामुहु अलैहि मर्दूद वबाबु तौफीक अलैहि फी वजहिही मसदूद, कि उनके जो रोजे हैं वो रद्द कर दिए जाते हैं और उन पर हिदायत और तौफीक का जो दरवाजा है वो बंद कर दिया जाता है। मुहतरम आदरीन, हजरत बिशर अल हाफी रहिमहुल्लाह से लोगों ने पूछा कि जो लोग सिर्फ रमजान में अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते हैं फिर रमजान तर्क होने के बाद रमजान खत्म होने के बाद वो इबादतों को तर्क करते हैं उसके बारे में क्या ख्याल है? हज़रत बिशर अल हाफी रहमहुल्लाह फरमाते हैं बिसल क़ौम ला यअरिफून अल्लाह इल्ला फी रमज़ान, बहुत ही बदतरीन है वो लोग जो सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन को रमजान में याद रखते हैं। मुहतरम हाज़रीन, इन तमाम चीज़ों की रोशनी में हमें अपने आमाल का जायजा लेने की जरूरत है कि हम अपने आमाल की कबूलियत के लिए फिक्रमंद रहें और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते रहें
कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों के आमाल को कबूल फरमाए। मुहतरम हाज़रीन, इसके बाद मैं फितरे के ताल्लुक से चंद बातें बोलने की कोशिश करूंगा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु हदीस के रावी हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातुल फितर तुहरतन लिस्साइम व तुअमतन लिलमसाकीन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़तुल फितर को फर्ज किया है, तुहरतन लिस्साइम मिन अल्लग़्व व रफ़थ, रोजेदार से जो लघ्व और फहिश हरकत हो जाती हैं उनसे उनको पाक करने के लिए, व तुअमतन लिलमसाकीन और मिस्कीनों के खाने के लिए। और हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से एक हदीस रावी है, वो फरमाते हैं فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من التمر وصاعا من الشعير وصاعا من الشعير على العبد والحر والذكر والأنثى على الكبير والصغير على المسلمين وأمر أن تؤدى قبل الصلاة خروج الناس إلى الصلاة। فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلى الله عليه وسلم نے غلام پر، آزاد پر، मर्द पर, औरत पर, छोटे पर, बड़े पर, सब पर सदकतुल फितर को फर्ज करार दिया गया है। मुसलमानों में से सब पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदकतुल फितर को फर्ज किया है। सा मिन तमर, एक सा खजूर, सा मिन जौ, जौ में से एक सा खजूर, एक सा जौ, एक सा देना है। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईद के दिन नमाज के लिए निकलने से पहले ये सदकतुल फितर अदा कर देना है। मुहतरम हाज़रीन, सदकतुल फितर को ज़कातुल फितर, ज़कातुस सौम और फितरा भी कहा जाता है। सदकतुल फितर, फितर का माना है रोज़ों की इख्तिताम। तो रोज़ों की इख्तिताम पर जो सदका दिया जाता है, रोज़ों के ख़त्म करने के लिए जो सदका दिया जाता है उसको सदकतुल फितर कहा जाता है। और सदकतुल फितर देने की दलील ये है कि खुशहाल रोजेदारों ने फुकरा और मसाकीन की भूख और प्यास का ख्याल किया और अरहमुर राहिमीन के बंदे होने का सबूत दिया। सदकतुल फितर हर मुसलमान पर फर्ज है, चाहे वो छोटा हो, बड़ा हो, मर्द हो, औरत हो, जो भी हो। यहाँ तक कि ईद की नमाज से पहले अगर कोई बच्चा भी पैदा होता है तो उस पर भी सदकतुल फितर उसका भी देना ज़रूरी है। सदकतुल फितर हर मुसलमान पर फर्ज है, चाहे वो साहिब निसाब हो या साहिब निसाब ना हो, चाहे उसने रोजे रखे हो या उस वो रोजा ना रख सका हो, शहरी हो के देहाती हो, हर उस मुसलमान पर सदकतुल फितर फर्ज है जिसके पास ईद के दिन और रात से जायद गल्ला और अनाज मौजूद हो। हर तमाम उस तमाम मुसलमान पर सदकतुल फितर फर्ज है, ईद के दिन और रात से जायद गल्ला और अनाज मौजूद हो। तो सदकतुल फितर की जो शक्ल होगी वो अनाज की शक्ल में दिया जाएगा। पैसों की शक्ल में देना ये सही नहीं है। बाद में पैसों की शक्ल में देने को जवाब का फतवा दिया है, लेकिन जम्हूर उलमाए इल्म का ये मौकिफ है कि सदकतुल फितर सिर्फ और सिर्फ अनाज की शक्ल में दिया जाएगा। अनाज के अलावा कपड़ा, बर्तन, बिस्तर या फिर किसी और पैसों की शक्ल में सदकतुल फितर देना काफी नहीं होगा। सदकतुल फितर सिर्फ और सिर्फ अनाज की शक्ल में दिया जाएगा, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदकतुल फितर को अनाज पर फर्ज किया है। अगर हम अनाज को छोड़कर कोई तरीका अपनाते हैं तो वो खिलाफ सुन्नत होगा, और जो चीज खिलाफ सुन्नत है वो इस्लाम में काबिल कबूल नहीं होती। खुलफाए राशिदीन के दौर में भी उन्होंने सदकतुल फितर अनाज ही के तौर पर दिया, और उनका हमें सख्ती से पाबंद बनाया गया है। जिस तरह मुकर्ररा वक्त पर सदकतुल फितर देना जरूरी है, जैसे अगर कोई ईद की नमाज के बाद सदकतुल फितर देता है तो आम सदका होगा, सदकतुल फितर नहीं होगा, वैसे ही मुकर्ररा जिस यानी अनाज और गल्ले की शक्ल ही में सदकतुल फितर देना जरूरी है, तभी काबिल कबूल है। और इसी तरह पैसों के जो सवालिया होते हैं, जिनको जरूरत होती है पैसों के, जरूरतमंद वो हर दौर में हर जमाने में पाए जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी रहे होंगे, सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हु अजमईन के जमाने में भी रहे होंगे, लेकिन अनाज की शक्ल में सदकतुल फितर निकालना हमें ये सिखलाता है
कि हमें जो सदकतुल फित्र निकालना है वो अनाज की शक्ल ही में निकालना है। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि लोग फला फला के कौल की वजह से सदकतुल फित्र पैसों की शक्ल में निकाल देते हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है कि अनाज पर सदकतुल फित्र निकालना है उसको तर्क कर देते हैं, उसको छोड़ देते हैं। तो लिहाजा सदकतुल फित्र जो निकाले जाएगा, फितरा जो निकाला जाएगा वो अनाज ही में निकाला जाएगा। अब उसका वक्त यह है कि जैसे ही ईद का चांद नजर आए तो उस वक्त ईद की रात शुरू हो जाती है, तो सदकतुल फित्र उस वक्त वाजिब हो जाता है। और अगर कोई सुबह के वक्त निकालता है नमाज से पहले तो ये अफजल है, और सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन ये का अमल यही है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही कहा कि नमाज से निकलने से पहले सदकतुल फित्र अदा कर दिया जाए। अगर कोई सदकतुल फित्र एक या दो दिन पहले भी अदा करता है तो उसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन उससे पहले देना ये दुरुस्त नहीं है। एक या दो दिन पहले अगर कोई सदकतुल फित्र निकालता है तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। अगर कोई किसी वजह की वजह से, किसी उज़्र की वजह से अगर सदकतुल फित्र निकालने में ताखीर हो गई तो वो बाद में भी निकाल सकता है। और जो कोई भी सदकतुल फित्र अदा ना करे उन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में तौबा इस्तिगफार करना चाहिए और फौरन मुस्तहिक तक सदकतुल फित्र को पहुंचाना चाहिए। और जो कोई भी नमाज से पहले अगर निकालता है सदकतुल फित्र तो उसका सदकतुल फित्र सदकतुल फित्र होगा। अगर कोई नमाज के बाद निकालता है तो वो आम सदके में शुमार किया जाएगा। सदकतुल फित्र की मिकदार ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो सदकतुल फित्र निकाला जाता था वो एक सा नापने का एक आला है, उसके जरिए नाप कर निकाला जाता था। तो आज के दौर में उसको तोला जा रहा है तो इसमें इख्तिलाफ है बहुत। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो सा नापा जाता था वो नबवी सा था, जिसे हम मदनी या इजादी सा भी कह सकते हैं। और एक सा की मिकदार चार मुद है। अगर चार मुद अगर आदमी देगा तो एक सा के बराबर होगा। मुद भी एक नापने का आला है, अगर उससे भी देगा तो बराबर हो जाएगा। तो इसमें इख्तिलाफ ये है कि जो आदमी नाप कर देता है और जो तौल कर देता है, इसमें इख्तिलाफ का सबब ये चीज बनती है, कभी कदार मौसम सर्द और गर्म होता है तो अनाज जो होता है कभी सूखा होता है, कभी गीला होता है, या फिर उसके साइज में फर्क होता है, जिसके वजह से नापने और तौलने के वजन में फर्क आ जाता है, इसके वजह से एक इख्तिलाफ पैदा हुआ। बाज ने कहा कि आदमी जो सदकतुल फित्र अदा करता है वो 2 किलो, बाज ने 2 किलो 100 ग्राम, बाज ने 2 किलो 40 ग्राम, बाज ने कहा 2.5 किलो और बाज ने कहा 3 किलो। तो इसकी बुनियादी वजह यही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये जो सदकतुल फित्र दिया जाता था वो नाप कर दिया जाता था और आज इसे तोलने की कोशिश की जा रही है। तो बेहतर ये अमल है कि आदमी अगर तोलना चाहे तो मुनासिब ये है तो उसमें जो सबसे अक्सर सबसे ज्यादा है यानी 3 किलो उसे सदकतुल फित्र के ताल्लुक से निकालना बेहतर और मुनासिब होगा। मैंने खुद 4 मुद रखकर नापा, फिर उसको वजन किया, तकरीबन 2 किलो 900 ग्राम आया। 4 मुद का वजन जो 4 मुद एक सा के बराबर होता है, तकरीबन 2 किलो 900 ग्राम के करीब तकरीबन आया, मैंने खुद अपने हाथों से नापा है। मुहतरम हाजरीन, इसी तरह अगर कोई सदकतुल फित्र के ताल्लुक से सदकतुल फित्र से ज्यादा अगर कोई आप सदका के तौर पर देना चाहे तो दे सकता है, उसमें कोई हर्ज नहीं। और सदका सदफित्र जिसे दिया जाएगा वो फुकारा और मसाकिन, 2 कैटेगरी के लोग रहेंगे। एक फुकारा और मसाकिन, इन्हीं 2 लोगों को सदकतुल फित्र दिया जाएगा और मुसलमान होना चाहिए, गैर मुस्लिमों को सदकतुल फित्र नहीं दिया जाएगा। और जिनके जानिब से दिया जा रहा है वो लोग भी मुसलमान हो, किसी काफिर की तरफ से सदका फित्र जरूर नहीं दिया जाएगा। और सदकतुल फित्र अदा करने की कोई खास दुआ नहीं है। और सदका फित्र जो दिया जाएगा एक किस्म का अनाज ही दिया जाएगा। कोई बात अगर कोई ऐसा करता है 2 किस्म का अनाज देता है, ये सही नहीं है। एक आदमी की तरफ से सदका फित्र में एक किस्म का अनाज ही दिया जाएगा। अगर आदमी चाहे तो एक आदमी को दे सकता है या मुतअद्दिद अफराद को भी चाहे तो दे सकता है, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। तो हो सकता है कि कल ईद हो जाए तो हमें जब ईद का चांद नजर आ जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वलितुकमिलुल इद्दा वलितुकब्बिरुल्लाहा अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून, जब तुम रमजान के गिनती के दिन पूरे कर लो, वलितुकमिलुल इद्दा वलितुकब्बिरुल्लाह, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तकबीर बयान करो। ईद का चांद नजर आ जाने के बाद और ईद उल फित्र की नमाज अदा करने तक हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की तकबीर बयान करनी है, लअल्लकुम तशकुरून, और शुक्र अदा करना है।
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें जो कुछ भी दिया है उस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करना चाहिए। इस ताल्लुक से मैं एक वाकया आप लोगों के सामने पेश करके अपनी बात खत्म करूंगा कि दमिश्क के ऐन वस्त का एक वाकया है कि एक मकान उसमें एक अधेड़ उम्र की औरत थी जो चूल्हे के पास बैठी हुई थी और कुछ बना रही थी और बहुत ज्यादा गमगीन थी। उसके गम का क्या हाल था वो अल्लाह रब्बुल आलमीन बेहतर जानता है। फिर कुछ देर बाद वो अपने गम को अल्फाज में बयान करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कल ईद का दिन है और हमारे पास ईद के लिए कुछ भी सामान मयसर नहीं है, बच्चों के लिए कोई कपड़े मयसर नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन मैं तुझसे शिकायत नहीं कर रही हूँ बल्कि तू जिस तरह रखे मैं उस पर राजी हूँ, बल मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि बच्चों को किस तरह समझाऊंगी कि बच्चों को किस तरह बहलाऊंगी। ये बातें कहकर वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ को खत्म कर लेती है। फिर कुछ देर बाद ईद का चांद नजर आता है, मजमा मुंतशिर होता है। फिर उसके बाद कुछ बच्चे दौड़ते हुए घर की तरफ आते हैं और अपनी माँ से लिपट जाते हैं। माँ से लिपटने के बाद अपनी माँ से कहते हैं, अम्मी जान हमने आज अपनी आंखों से ईद का चांद देखा है, अम्मी जान कल ईद है ना। आप अपनी माँ से सवाल करते हैं, माँ जो पहले ही गम में भरी हुई थी वो उठकर दूसरे कमरे में चली जाती है, वहां पर रोने लगती है। बच्चे ये समझते हैं कि माँ नए कपड़े लेने गई है, वो वहां पर रोने लगती है। जो उसके दिल में गम था वो आंखों के जरिए बाहर आने लगता है। फिर कुछ देर बाद माँ अपने आंसू पोंछ कर घर के बाहर आती है। घर के बाहर आने के बाद बच्चों से कहती है, तुम्हारे अब्बू की मसरूफियत की वजह से अभी कपड़ों का इंतजाम नहीं हो सका है, तुम्हारे अब्बू आते हैं तो मैं उनसे कहती हूँ कि बच्चों के लिए नए कपड़े बना दीजिए। तो लिहाजा ये कुछ समझा बुझा कर बच्चों को बाहर खेलने के लिए रवाना कर देती है। फिर कमरे में एक जगह बैठ कर रोने लगती है कि कुछ देर बाद दरवाजे पर दस्तक होती है। वो औरत जो थी फातिमा बिन्त अब्दुल मलिक औरत का नाम है। कुछ देर बाद दरवाजे पर दस्तक होती है तो उठकर जाती है, दरवाजा खोलती है तो देखती है कि बाहर उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह उनके शोहर खड़े हुए हैं। तो जब वो अंदर आते हैं अपनी बीवी से पूछते हैं, क्या बात है आज तुम बहुत ज्यादा मायूस और उदास लग रही हो। उनकी बीवी उनसे कहती है कि आप जानते हैं कि कल ईद का दिन है, बच्चे नए कपड़े पूछ रहे थे और हमारे पास कुछ भी नहीं है। कल मुझे आपकी बेसरोसामानी का इल्म है कि आपके पास कुछ भी नहीं है, मगर कल जब मैं बच्चों को ईद के लिए रवाना करूंगी वहां पर जो बच्चे होंगे उनको वो बच्चे देखेंगे, वो बच्चे जो दूसरे हैं वो नए कपड़े में होंगे, रंग बिरंगे कपड़े में होंगे, ये बच्चे देखेंगे उस वक्त हमारे बच्चों के दिल पर क्या गुजरेगी। तो ये बात सुनते हैं तो उसके बाद वो अपनी बीवी से कहते हैं, उमर बिन अब्दुल अजीज रहमहुल्ला, कि तुम तो जानती हो कि मेरे पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं है, देखता हूं कि कहीं कर्ज के इंतजाम हो जाए जो बाद में अदा कर दिया जाए। कुछ देर बैठते हैं फिर सोचते हुए कागज और कलम लेते हैं, बैतुल माल के नाम एक खत लिखते हैं। सलाम अर्ज करने के बाद लिखते हैं, मैं उमर बिन अब्दुल अजीज ये खत लिख रहा हूँ। अमीरुल मुमिनीन होने के बावजूद खत लिख के कहते हैं, मैं उमर बिन अब्दुल अजीज, मैं ये कहना चाहता हूँ कि कल ईद है और हमारे पास ईद के लिए कोई भी इंतजाम नहीं है, बच्चों के पास कपड़ों तक के इंतजाम नहीं है, जो कपड़े हैं वो भी पेवर लगे हुए कपड़े हैं, कोई अच्छे नए कपड़े नहीं है। लिहाजा मैं ये चाहता हूँ कि अगले महीने की जो सैलरी है, अगले महीने की जो इनकम सैलरी है वो मुझे इस महीने एडवांस में दे दी जाए ताकि मैं अगले महीने खिदमत कर उसको पूरा कर दूं। उमर बिन अब्दुल अजीज जब ये खत रवाना करते हैं उनके दिल में उम्मीद की एक किरण जागती है कि हो सकता है कि कुछ इंतजाम हो जाए, बच्चों के लिए कपड़ों का इंतजाम हो जाएगा। जब वो खत बैतुल माल के खाजिन के पास पहुंचता है तो बैतुल माल का खाजिन जवाब में लिखता है, सलाम के जवाब में देता है, फिर उसके बाद लिखता है कि हैरत होती है मुझे इस बात पर कि अमीरुल मुमिनीन उमर बिन अब्दुल अजीज रहिमहुल्लाह उस बात के बारे में सवाल कर रहे हैं जिनका उनको इल्म ही नहीं। क्या मालूम अगले महीना वो खिदमत देने से पहले, वो और मैं खिदमत देने से पहले अगर इंतकाल कर गए, अगर हमारी सांस रुक गई तो हमें कल कयामत के दिन उस जुर्म के बारे में सवाल किया जाएगा कि हमने खिदमत ना की, उससे पहले उसके पैसे ले लिए और वसूल कर लिए। इस जुर्म की पादाश में कल कयामत के दिन हमसे सवाल किया जाएगा।
ये खत जब वो पढ़ते हैं उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह तो उनके दिल में रिक्कत तारी हो जाती है और वो कहते हैं दर्द मंदाना लहजे में कहते हैं कि कल ईद के दिन मेरे बच्चे पुराने कपड़े पहने ये मुझे ज्यादा महबूब और पसंद है कि कल कयामत के दिन मुझे खाइन और गद्दार होने पर मुझ पर इल्जाम लगे ये मेरे लिए ज्यादा बेहतर है और अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने मैं पशेमानी में रहूं शर्मिंदा में रहूं। मुहतरम हाजरीन उन गमजदा लोगों को ईद के दिन भी ना अच्छा खाना मैसर हुआ और ना ही वो उनके बच्चों को कीमती लिबास या कोई अच्छा लिबास नया लिबास मैसर हो सका। तो आज हम जिस हालत में भी हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का हमेशा शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें जिस हालत में भी रखा है बहुत बेहतर और अच्छी हालत में रखा है। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों के नेक आमाल को कबूल फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस महीने में जो हमसे लग्जिशें हो गई हैं जो खताएं हो गई अल्लाह रब्बुल आलमीन तो उन्हें माफ़ फरमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कोई भी तेरी रहमत को जा चुके हैं उनके गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके करवट करवट जन्नत नसीब फरमा उनके कब्रों को नूर से भर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कोई परेशान हाल है उनके परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कर्ज में डूबे हुए हैं उनके लिए कर्ज से निकलने की सबील निकाल। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे मस्जिद की हमारे मदारिस की हिफाजत फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब तक जिंदा रख इस्लाम पर ईमान पर जिंदा रख जब मौत आए कलिमे तौहीद पर आए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तुझसे बारिश का सवाल करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन तो बारिश नाज़िल फरमा। अल्लाहुम्मा अग़िथना اللهم اغثنا اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا نافعا غير ضار آجلا غير آجل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم إني نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إني نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين اللهم إني أسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار اللهم إنا نعوذ بك من الكفر اللهم إنا نعوذ بك من القبر ونعوذ بك من عذاب القبر اللهم اللهم أسقنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعني بإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر ورحيم.